डरा क्यों रहा है? मैं वो तबीयत खराब है मेरी। तो डरा तो मत भाई, काम कर रहा हूँ, जनरल खराब हो जाएगा। क्या हो गया? कुछ नहीं यार, नींद आ रही है। शर्ट है मेरी ये। भैया होगा कर लो। सॉरी। अच्छू। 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 उड़ना है क्या हो गया? हाँ उड़ना यार, कोई बात नहीं यार, ये सब कोई आना है यार, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं यार। हाँ उड़ना है यार। ये जिंदा है? मिरेकल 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 मिरेकल। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत से? एंड आपको पता होगा मैं कुछ वीडियो में नहीं आया, और क्या नाम है, काफ़ी दिन से मेरी वीडियो आ भी नहीं रही थी। इसकी वजह ये है जिसकी वजह से मेरा पैर में फ्रैक्चर हो गया था। एंड अगर वीडियो पसंद आई हो आपको तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी करें, सब्सक्राइब करें। क्या करें? बिक गई है गवर्नमेंट, बिक गई है गवर्नमेंट। अंडे वाला बर्गर बहुत मजा आ रहा है। ये सारे मिलके हमको पागल बना रहे हैं।